मकर संक्रांति आई है, मौज मस्ती करेंगे। ओहो हो, आए हाय मेरी कविता, अब तो मैचिंग मैचिंग। हाँ बेबी, कपड़े तो मैं मैच करूंगी ही ना, आज मकर संक्रांति जो है। वाह वाह वाह, लेकिन सुन, कपड़े मैच करने से कुछ नहीं होगा, पहले मेरे साथ अपना स्वभाव मैच कर। मजाक मजाक मजाक। ओहो, मेरे बच्चे आ गए हैं। पापा, मेरे लिए क्या लाए हो? अरे मेरे बच्चे, तेरे लिए देख, डोरेमोन और नोबिता वाला पतंग लाया हूँ। तो पापा, मेरे लिए क्या लाए हो? अरे यार, तेरे लिए तो लाना ही भूल गया मैं। भूल गए? अब मेरे लिए लाना भूल गए? जाओ, मैं आपसे बात नहीं करती। अरे अरे, मेरा बच्चा नाराज हो गया क्या? मैं तो मजाक कर रहा था। ये देख, ये सब आप दोनों के लिए ही है। मौज करो, जलसा करो, एंजॉय करो। और सुना सुना सुना। हाँ पापा। दोनों के लिए मास्क भी लाया हूँ, सबको डराना है। जाओ मौज मस्ती करो, जाओ एंजॉय करो। बच्चे खुश हो गए। और सुन, मैं क्या बोल रहा हूँ, तेरा भाई वो गेंडा नहीं आने वाला है। मेरे मन को गेंडा मत बोला, आज के बाद उसे अगर गेंडा बोला ना तो मैं तुम्हें मार दूंगी। गेंडा को गेंडा नहीं बोलूंगा तो क्या बोलूंगा? मेरा भाई गोवा गया है भाभी के साथ। वाह वाह वाह, गेंडे भी आजकल गोवा में घूमते हैं का? कितना मारोगी, कितना मारोगी? अब तो एंजॉय करने का डे है, अब तो रहने दे भाई। हाँ तो फिर अब गेंडा मत बोलना तू। नहीं बोलूंगा, नहीं बोलूंगा। चलो पतंग उड़ानी है। देख मेरी कविता, मेरा पतंग सबसे ऊपर उड़ेगा, पूरे आसमान में एक ही पतंग उड़ेगा, वो भी कवि का पतंग। अरे अरे, बात तो ऐसे कर रहे हो जैसे पतंग उड़ाने में ओलंपिक चैंपियन हो। हमारी तो बात ही नहीं होती, कुछ ऐसा ही समझ लो। चलो चलो, अब फेंको मत मेरे साथ। फेंक भी रहा हूँ, वो तो जस्ट बता रहा था मैं तेरे को क्या बोला। तुझसे तो बात करनी ही बेकार है, चल पतंग उड़ाने दे मुझे, चल। ए कविता, हम आ गए। रुक रुक, ओ आ गए। अच्छा किया तुम्हारा का है। अरे ये हमारा वेलकम करने का स्टाइल है बाबा। अरे ऐसे वेलकम कौन करता है? मैं करता हूँ, मैं करता हूँ। C D E F। ये क्या था कबूतर? ABCD बोल रहा था। यार ट्यूशन क्लास है का? अरे नहीं नहीं नहीं, मुझे उंगली दिखाता है कबूतर। भैया भैया, गलती हो गई, माफ कर दो। बच के रहना, बता देता हूँ, मार मार कर पिल्ला बना दूंगा। क्या बोला? पिल्ला। ए मोटू, देख देख, कभी की टीम भी मैदान में आ गई है। आज तो हम भी दिखा देंगे कौवा पार्टी में कितना दम है। कौवा पार्टी सिंगा पार्टी। मैं हूँ, पहले बोलना चाहिए था ना। कोई बात नहीं, कौवा पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद। कौवा पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद। अच्छा बच्चू, कौवा पार्टी भी मैदान में आ गए हैं। हाँ ध्यान से देख ले, एक कवि की पार्टी है, कवि की ये किसी से कम नहीं है। कवि की पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद, कवि की पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद। चुप, कवि की पार्टी जिंदाबाद। चुप बैठो, चुप बैठो, वो मोटू मारेगा सबको, हड्डी मछली कर देगा। चलो जाते हैं, जाते हैं, चलो चलो चलो। भागो भागो, हाय हाय, उड़ा मेरी कविता पतंग, उड़ा अपना। ओए ओए ओए, कबूतर हुआ देख, अपनी पतंग के पास वो कौवा पतंग लेके आ रहा है। कसम से बोल रहे हैं भैया, अगर हम सच के कबूतर होते ना तो उड़ कर जाते और उस कौवे का पतंग अपनी चोंच से काट कर आते। अरे नहीं कबूतर नहीं, रिलैक्स हो जा, रिलैक्स हो जा, वहाँ तक जाने की जरूरत नहीं है। उस कौवे की पतंग के लिए हमारा धागा ही काफी है। पापा, अब मुझे भी पतंग कब उड़ाने दोगे? अरे मेरी बच्ची रुक,
की पतंग काट दूं, फिर आराम से तू पतंग उड़ाना, ठीक है? ठीक है पापा, काट दो उस कौवे की पतंग। ओके मेरी बच्ची। काट डाली मेरी पतंग, काट डाली इस काले कवे की पतंग, काट डाली। कवि देख लूंगा तुझे और तेरी पूरी टीम को, मैं देख लूंगा। बॉस अब तो बदला लेना ही पड़ेगा। पर लेंगे कैसे, उसका धागा तो इतना मजबूत है कि लटकते स्पाइडरमैन का धागा भी काट दे। चिंता मत करो, मेरे पास एक फॉर्मूला है, चलो बता रहा हूँ। हिप हिप हुर्रे, हिप हिप हुर्रे, काट दी मेरे, काट दी कभी की पतंग, काट दी, काट दी मेरे, काट दी कभी की पतंग, काट दी। पूरे आसमान में एक ही नाम, कवि कवि। पूरे आसमान में एक ही नाम, कवि कवि। खींच खींच खींच। लाओ इधर आ, माचिस लाओ। अरे बाप रे कवि भाई, ये किसने किया? हम क्या करेंगे, पतंग कैसे उड़ाएंगे? चुप हो जाओ, ये जरूर कौवे की चाल है। कौवे तुझे छोड़ूंगा नहीं, बढ़िया लेके रहूंगा, चलो मेरे साथ चलो। बबलू रॉकेट लाया है ना, दे दे फटाफट। ए कवि, क्या सॉली, क्या सॉली, क्या करूं मैं सॉरी का, ये यही का यही फूट जाता तो। चल फोड़ना तो पड़ेगा ही, जला कबूतर जला। अरे की समझाया पता नहीं चला। किसने किया ये? मैं तो नीली पीली पतंग छोड़ के गया था, डंडिया बची है अभी। जरूर ये काम उस कवि का ही होगा। कवि, अरे कसम इस गलती हुई राखी, छोड़ूंगा नहीं उसे। मेरा कवि पतंग के साथ उड़ रहा है, बड़े पेच ले रहा है। कवि वो देखो, कवि